हेलो गाइस, ये देखो जेसीबी। चलो गाइस, आज हम जेसीबी से खुदाई करने वाले हैं और देखते हैं इधर क्या निकलता है। ये देखो, इधर कुछ है। चलो जल्दी से खुदाई करके निकाल कर देखते हैं। ये देखो, ये क्या चीज है। चलो गाइस, जल्दी से निकालते हैं। ओ, ये क्या निकल गया। ओ, ये तो एरोप्लेन है। ये देखो कितना बड़ा एरोप्लेन है। ओ, इधर भी कुछ है। ये देखो। ओ, ये क्या है। चलो गाइस, इसको भी हम निकाल कर देखते हैं। ओ, ये क्या। ओ, ये क्या निकला। ओ, चलो इसको भी निकाल कर देखते हैं। ओ वाह, ये तो घोड़ा बग्गी है। ये देखो, ये तो इसका ऊपर का है। चलो इसको हम लगा देते हैं। ओ, इधर भी कुछ है। ये देखो। चलो गाइस, इसको भी हम निकाल कर देखते हैं। ओ, ये क्या है। ओ, ये तो मुर्गा है। ओ वाह, वेरी नाइस। ये कितना प्यारा है। ओ बेबी, तुम क्या कर रहे हो। लोग, तुम कार से खेल लेना। ओ, ये देखो मुर्गा भी है। ओ वाह, सुपरमैन का हाउस और ट्रैक्टर। ये देखो। ओ वाह, ये देखो सुपर कार भी है। ओ, ये कितनी बढ़िया कार है। ये देखो। ओ मंकी। और यहाँ तो मिक्की माउस भी है। ओ, ट्रैक्टर है। ये देखो गाय, छोटा सा ट्रैक्टर है। ओ, एक और ट्रैक्टर है। ओ वाह, ये देखो मिनी मेट्रो भी है। ओ, बड़ा वाला ट्रैक्टर भी है गाइस। ये देखो। ओ, ट्रेन। ये देखो। ओ, डोरीमोन और पिज्जा बॉय है। ये देखो, ये कितने अच्छे लग रहे हैं। ओ वाह, यहाँ देखो डोरीमोन, तुम क्या कर रहे हो, और पिज्जा बॉय तुम भी। ओ, ये देखो ट्रेन। ओ वाह, इसको चलो हम ऑन करते हैं। आरसिंग रेसिंग मोस्टर ट्रक को, और इसको हम चला कर देखते हैं। ओ, ये तो चल रही है। ये देखो, ये कितनी बढ़िया है। ओ वाह।